नमस्कार दोस्तों, मैं अर्चना द लक्ष्मी किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा। तो दोस्तों ये काढ़ा जो कि है आयुष्मान द्वारा रिकमेंडेड है। कोरोना वायरस से बचाव के लिए भी हम इस काढ़े को पी सकते हैं। आइए देखते हैं कि काढ़ा बनता कैसे है और इसमें कौन कौन सी सामग्री लगती है। इसके लिए मैंने लिया है गुड़, 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटी चम्मच अजवाइन, 1 छोटी आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैं बारीक कद्दूकस कर ली हूँ, 1 इंच दालचीनी था इसको मैं बारीक बारीक पीसेस में तोड़ ली हूँ, 6 से 7 इलायची, 6 से 7 लौंग, 2 इलायची है, 2 तेजपत्ता लिया है और आधा पीस नींबू का है, थोड़ा सा तुलसी पत्ता। आइए देखते हैं कि काढ़ा बनता कैसे है। तो दोस्तों मैंने 1 कप लिया है। देखिए इसमें मैं पानी नाप लूंगी। 3 कप मैं पानी डालूंगी। दोस्तों हमको इसको इतना पकाना है कि ये काढ़ा बन के आधा हो जाए। और अब मैं इसमें डालूंगी दालचीनी जो कि इम्यूनिटी पावर को अच्छे से बढ़ाता है। इसमें डाल देंगे लौंग, ये भी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। इसमें डाल देंगे इलायची, तेज पत्ता, तुलसी पत्ता, अदरक, काली मिर्च, अजवाइन, गुड़, हल्दी पाउडर। अब हम काढ़े को उबाल लेंगे। काढ़ा हमारा उबल गया है। हम अब इसमें निचोड़ देंगे नींबू। तो दोस्तों देखिए मेरा काढ़ा बन के रेडी है, पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी इसी तरीके से अपने घर में काढ़ा बनाएं, कोरोना जैसी महामारी से अपने परिवार को बचाएं। और भी जो फ्लू, सर्दी, खांसी, जुकाम होता है उसमें भी बहुत लाभकारी होता है। दोस्तों आप भी इसी तरीके से काढ़ा बनाएं और अपना सुझाव मेरे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर भेजें दोस्तों। और अभी तक मेरा चैनल द लक्ष्मी किचन को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दोस्तों, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और सब्सक्राइब कर लिए हो तो दोबारा सब्सक्राइब ना करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय फ्रेंड्स।